Assalamualaikum viewers, welcome to my channel Chaska with MH. MH means Minahil Hafiz. So in today's video, I'm going to show you how to make a very delicious and very traditional recipe. And this recipe is chicken haleem. And I'm sure this recipe is very favorite amongst all Pakistanis. And this recipe ka taste jo hai wo bahut mazey ka hota hai. So if you want to know how you can make this, then make sure you keep on watching the video until the end. If you like this video, please subscribe to my channel and don't forget to hit the bell icon so you can be the first one to watch my videos. Are you ready? Let's go! So first of all, you will need is a large variety of lentils, which I will tell you too. But as I tell you, make sure that you write it on a paper because you will forget it later. And honestly, I don't know their names, so I asked my mom. So first of all, you need 1 cup of chane ki dal. So this is chane ki dal aur isko maine 1 cup mein liya. Uske baad yahan pe hai mere paas half a cup of green moong aur ye is tarah ki hoti hai to isko maine half cup mein liya. Uske baad yahan pe mere paas half a cup of wheat yani ke gandum aur yahan pe mere paas hai half cup of moongi ki dal aur isko bhi maine half cup liya. And next we have is half a cup of mash ki dal, yani dal mash. So dal mash ke baad yahan pe mere paas hai half a cup of masoor ki dal aur ye is tarah ki orange color ki hoti hai aur ab yahan pe mere paas hai half a cup of rice aur ye rice abhi raw hai, kacche chawal hai. और यहाँ पे है मेरे पास half cup of oats. आप चाहे तो normal oats भी ले सकते हैं and you can even use instant oats if you like. तो ये थी हमारी सारी दालें. अब हम move on करते हैं अपने पहले step पे, which is the preparation of the lentils. तो सबसे पहले आप एक large bowl ले लें जिसमें ये सारी दालें proper fitting के साथ आ जाएं और इनको हम करेंगे soak. तो आप बस इन दालों को arrange कर लें और इन दालों के ऊपर जो है वो मैं ओट्स को नहीं डालूंगी बिकॉज़ इफ आई ऐड द ओट्स नाउ दे विल गेट सॉगी क्योंकि हमने इनको ओवरनाइट सोक करना है. तो अब मैं इसके ऊपर राइस की भी लेयर डाल दूंगी और फिर हम बाकी लेंटिल्स भी डाल देते हैं. और मैं आपको पहले बताना भूल गई थी कि दालों को मैंने वॉश कर लिया था, सो मेक श्योर यू आल्सो वॉश योर्स बिफोर यू स्टार्ट. एंड अगर आपको हलीम जो है वो लेसदार पसंद है तो आप इसमें बारले का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि हमारी फैमिली में लेसदार हलीम नहीं पसंद किया जाता तो हम बारले के बग़ैर बनाते हैं और उसके बग़ैर ही इतना अच्छा बनता है कि हमें डालने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती. सो आई वॉन्ट बी यूजिंग एनी टूडे. सो हियर ऑल ऑफ माई लेंटिल्स हैव बीन लेड. यहाँ पर सारी दालें जो है मैंने बोल में डाल दी हैं. तो अब जो है हम इसको सोक करते हैं. तो पानी आपने बस इतना डालना है कि सारी दालें जो हैं वो पानी से कवर हो जाएँ और इसको बस हम हाफ वेज फिल करेंगे बोल को. ओके, तो यहाँ पे जो है वो अब हमारा पानी ऐड हो चुका है. सो नाउ यू कैन लेट दिस सोक और इसको आप फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं, आप इसको रूम टेम्परेचर पे कवर करके रख दें, ओवरनाइट सोक करना है. एंड यू विल सी दैट बाय द नेक्स्ट डे दालें जो हैं वो सोक भी हो जाएंगी और अपने साइज़ में डबल भी हो जाएंगी. तो यहाँ पे जो है वो मैंने दालों को ओवरनाइट सोक होने के लिए रख दिया था और यहाँ पर आप देख लें कि दालों ने सारा वाटर अब्जॉर्ब कर लिया है और अब अपने साइज़ में डबल हो चुकी हैं. तो नाउ दैट द लेंटिल्स आर रेडी, वी कैन मूव ऑन टू द नेक्स्ट स्टेप व्हिच इज़ द प्रेपरेशन ऑफ दाल. तो यहाँ पर मैंने दालों को पानी समेत एक पैन में ट्रांसफ़र कर दिया था और उसके ऊपर मैं एडिशनल पानी ऐड करूँगी, अबाउट 2 कप्स. And at this point, I'm going to add my oats because, as I told you before, कि अगर हम oats को overnight soak करते तो उन्हें soggy हो जाना था. और यहाँ पे है मेरे पास 1 tablespoon of cumin seeds and 1 cinnamon stick. For seasoning, I'll be adding 1 tablespoon of salt or salt to taste. आप salt को अपने taste के हिसाब से adjust कर सकते हैं. So next you will need is 1 tablespoon of red chili powder and half a teaspoon of turmeric powder yani ki haldi powder and I'm just going to add that with the rest of the ingredients.
तो अब हम सारा कुछ मिक्स कर लेते हैं, और मिक्स करने के बाद हमने दालों को जो है वो करना है बॉयल ऑन लो फ्लेम फॉर 20 to 25 minutes और अनटिल देयर फुली टेंडर। इन द मीन टाइम वी कैन मूव ऑन टू आवर सेकेंड स्टेप विच इज़ द प्रेपरेशन ऑफ चिकन। तो ये वो सारी चीज़ें हैं जो आपको चिकन की प्रेपरेशन के लिए चाहिए होंगी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यू विल नीड इज 2 kg ऑफ बोनलेस चिकन। तो 2 kg यहाँ पे बोनलेस चिकन डाल दिया मैंने एक पैन में, और उसके ऊपर मैं डाल रही हूँ 1.5 tablespoons गार्लिक जिंजर पेस्ट, 1 tablespoon ऑफ सॉल्ट और सॉल्ट टू टेस्ट। सो नाउ आई विल बी एडिंग 1 tablespoon ऑफ रेड चिली पाउडर एंड 1/2 teaspoon ऑफ टर्मरिक पाउडर वंस अगेन। इसको बस हम स्प्रिंकल कर देंगे। और यहाँ पे है मेरे पास माय MH मसाला व्हिच आई हैव ऑलरेडी टॉट यू हाउ टू मेक बिफोर, सो मेक श्योर यू डू चेक दैट रेसिपी आउट। और यहाँ पे है मेरे पास 5 green chilies जिनको मैंने अच्छी तरह से वॉश कर लिया। और अब इसके ऊपर मैं डाल दूँगी अबाउट 4 cups ऑफ वाटर। दालें मेरी सारी बॉयल होके रेडी हो चुकी हैं, और ये आप देख लें कि अच्छी तरह से दालें कितनी टेंडर हो गई हैं, और पानी भी जो है वो इतना अच्छा टेक्सचर हो गया है पक के। और अब जो है वो हम एक इलेक्ट्रिक विस्क की हेल्प से इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और क्योंकि दालें इतनी टेंडर हुई हुई हैं कि वो अच्छी तरह से ब्लेंड हो जाएंगी इसके अंदर ही। और यहाँ पे चिकन जो है वो भी मेरा रेडी था, तो मैंने इसको अच्छी तरह से कुक करने के बाद श्रेड्स कर लिए थे इसके, क्योंकि चिकन हलीम के अंदर मज़ा ही सारा चिकन का होता है। सो मेक श्योर कि आप इसको बॉईल करके तो फिर इसके इस तरह से श्रेड्स कर लें। सो नाउ लेट्स मूव ऑन टू द लास्ट एंड फाइनल स्टेप व्हिच इज़ द असेंबलिंग। सो फर्स्ट ऑफ ऑल इन अ पैन आई विल बी एडिंग अबाउट 1 cup ऑफ वेजिटेबल ऑयल और कुकिंग ऑयल। और इसके अंदर जो है वो मैं डाल रही हूँ हमारा मसाला जो कि हमने पहले ब्लेंड किया था, और अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। सो नेक्स्ट आई विल बी एडिंग सीजनिंग। सो यू नीड 1 tablespoon ऑफ सॉल्ट, और यू कैन एडजस्ट द सॉल्ट अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट, 1 tablespoon ऑफ रेड चिली पाउडर, 1 tablespoon ऑफ माई MH मसाला, 1 tablespoon of cumin powder, and lastly 1 tablespoon of coriander powder. तो अब जो है वो हम सारा कुछ मसाले के अंदर ऐड कर देते हैं, and lastly we can just mix everything very well. So just mix it until it's well combined.
और मिक्स करके आपने इसको तब तक पकाना है जब तक कि ऑयल सेपरेट ना हो जाए। तो यहाँ पे आप देख लें कि हमारे मसाले का ऑयल जो है वो अच्छी तरह से सेपरेट हो चुका है। दैट मीन्स एट दिस पॉइंट यू आर रेडी टू ऐड इन योर लेंटल्स। तो जो हमारी लेंटल्स का मिक्सचर था वो हम वो भी ऐड कर देते हैं।